YouTube गाइस channel. इस समय देख सकते हो हम बनारस स्टेशन पे आ चुके हैं गाइस। और आज हमारी यहाँ से गाड़ी है मुंबई के लिए गाइस। और आज हम मुंबई रवाना हो जाएंगे गाइस। अब देख सकते हो अब बाहर का नज़ारा है गाइस, बहुत ब्यूटीफुल है। गाइस बने रहिए मेरे ब्लॉग में, सनी ब्लॉग का नाम है। अब देख सकते हो गाइस हम बाहर, अच्छा खूबसूरत लग रहा है देखने में गाइस। अब आगे दिखाते हैं गाइस। और देख सकते हो ये अंदर का सीन है गाइस, अंदर कितना भीड़ है यहाँ पे। और अंदर गाइस देख सकते हो कितना भीड़ लगा है। और आगे देख सकते हो ये हमारी ट्रेन आ चुकी है और हम ट्रेन पकड़ने वाले हैं गाइस। और बने रहे मेरे ब्लॉग में, और आगे और दिखाएंगे गाइस खूबसूरत नज़ारा। देख सकते हो गाइस यहाँ स्टेशन कितना साफ़ सफाई है। यही तो है काशी का स्टेशन गाइस, बहुत अच्छा लगता है साफ़ सफाई। और गाइस यहाँ पे देख सकते हो आज हम ब्लॉग बना रहे हैं आज। Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show. And